हम सभी को अक्सर हिचकी आती है, लेकिन क्यों? ऐसा भी कहा जाता है कि जब हमें कोई याद करता है तो हिचकी आती है। हिचकी हमारे डायफ्राम सिकुड़ने से आती है। डायफ्राम एक मांसपेशी होती है जो छाती को हमारे पेट से अलग करती है। ये सांस लेने की प्रक्रिया में बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। फेफड़ों में हवा भरने के लिए डायफ्राम का सिकुड़ना जरूरी होता है। अब सवाल उठता है कि हिचकी क्यों आती है? होता यह है कि डायफ्राम को नियंत्रित करने वाली नसों में कुछ उत्तेजना होती है, जिसकी वजह से डायफ्राम बार बार सिकुड़ता है और हमारे फेफड़े तेजी से हवा अंदर खींचते हैं। ऐसा जोर जोर से हंसने, तेज मसालों या फिर पेट फूलने से हो सकता है। यानी हिचकी डायफ्राम में उत्तेजना कारण होती है। अगर ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो कमेंट करके ज़रूर बताएं।